दोस्तों हम बात करेंगे आज, अगर बच्चों के छाती में कफ जम जाए तो क्या क्या करना चाहिए। हमने मेडिसिन, सिरप, एंटीबायोटिक्स का यूज़ कर लिया, फिर भी रिलीफ नहीं हो रहा है अच्छी तरह से, तो उस केसेस में क्या करना चाहिए। कंटिन्यू 4-5 डेज़ का ट्रीटमेंट भी हो गया, एंटीबायोटिक्स का कोर्स भी हो गया, और जो भी हमने अम्ब्रोक्सोल या फिर डेक्सामेथासोन ट्राई भी कर लिया, फिर भी खांसी रिलीफ नहीं हो रही, कफिंग हो रहा है और बच्चों के छाती में कफ जमा हुआ है। जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, उनके छाती से घरघराहट तरह की आवाज़ आती रहती है, कफ की आवाज़ आती रहती है, तो उस केसेस में क्या करना चाहिए। नो डाउट, अगर आपके पास नेबुलाइज़र मशीन है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो आप रेस्पिल्स का यूज़ कर सकते हो। इससे जो भी कफ वगैरह बच्चों के छाती में यानी चेस्ट में जमा होता है थक्के जैसा, उसको ये दो ड्रग होती हैं डिओलिन एंड बुडोकॉट, वो ढीला यानी लिक्विड करने का काम करती है, लिक्विड बनाने का काम करती हैं। जो कफ जो सॉलिड जैसा जमा होता है उसे लिक्विड फॉर्म में लाने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं दोस्तों। इसे नेबुलाइज़र मशीन में डाला जाता है, कैसे डालते हैं और किस डोज में देते हैं, हम उसी के बारे में आज डिस्कस करेंगे दोस्तों। नो डाउट, अगर 10 किलो के अंदर वाले बच्चे हैं तो उससे हाफ सुबह शाम, हाफ आप बुडोकॉट एंड डिओलिन का यूज़ करके हाफ मॉर्निंग इवनिंग दे सकते हो। अगर बड़े बच्चे हैं तो नो डाउट उनको फुल लगता है, फुल बुडोकॉट एंड डिओलिन। ये करता क्या है दोस्तों, डिओलिन में जो कंटेंट होता है वो लियोसाल्बुटामॉल होता है। इससे क्या होता है, जो कफ सॉलिड जैसा जमा हुआ है छाती में वो लिक्विड फॉर्म में होता है, और लिक्विड फॉर्म होने के बाद 1-2 बार बच्चे वॉमिटिंग करते हैं तो सारा कफ वॉमिटिंग के थ्रू निकल जाता है, या फिर उनके मोशन में, स्टूल में देखेंगे आप स्टिकी मोशन होगा, तो उस केसेस में जो भी कफ वगैरह होता है वो स्टूल के थ्रू बाहर निकल जाता है। इससे बच्चों को ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज नहीं होती, सांस लेने में उनको रिलीफ मिलता है। अब दोस्तों ये काम कैसे करती है, इसमें होता है डिओलिन जो कंटेंट होता है उसमें लियोसाल्बुटामॉल होता है, एंड बुडोकॉट जो कंटेंट होता है उसमें एक तरह का स्टेरॉइड पकड़ लो, तो दोनों मिक्स करके हाफ देते हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, जो भी मैंने बताया सॉलिड फॉर्म में कफ जमा है वो लिक्विड में होता है, इस तरह से इसको देते हैं। इससे मॉर्निंग इवनिंग कंटिन्यू 5 डेज़ का कोर्स किया जाता है दोस्तों, कंटिन्यू, और जो भी सपोर्टिव मेडिसिन चालू है उसे चालू ही रखना है। इससे बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। मैंने नेबुलाइज़र में कैसे यूज़ करना है इसको मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है। तो ये दोनों चीज़ें बहुत अच्छा एक तरह का कफ रिलीफ करने में काम आती है। एक्सपेक्टोरेंट समझ लो, जो भी कफ छाती में जमा है उसको निकालने का काम करती है। कभी कभी बच्चे का ये भी होता है कि उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टीज़ होती है, और नोज़ वगैरह ब्लॉक होने की वजह से वो सांस नहीं ले पाते, तो आप एज अ वाफ यानी नेबुलाइज़र मशीन देके उनकी ये भी शिकायत दूर कर सकते हो। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा कैसे लेना है इसको, तो आप अपने फैमिली फिजिशियन से विज़िट करें, उनको एक बार आप कंसल्ट कर सकते हो, पूछ सकते हो। अगर आपके पास नेबुलाइज़र मशीन है वो आपको और अच्छी तरह से डिटेल में बता देंगे। ये होता है बुडोकॉट, एंड जैसा मैंने एक कट किया ये दोस्तों, इसका हाफ एंड बुडोकॉट का हाफ, ये दोनों मिक्स करके नेबुलाइज़र मशीन में डाला जाता है। देन जो हाफ बचा हुआ है उसे हम इवनिंग में देते हैं। इस तरह से इसका जो है मेडिसिन जो है वो हम डिवाइड करते हैं दोस्तों। तो इस तरह दोनों का यूज़ करके हम जो भी बच्चे की छाती में जो भी कफ जमा है उसको निकाल सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियोस आपको अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। इस तरह के इसके पैकेट्स वगैरह आते हैं दोस्तों। अगर आप डॉक्टर ने आपको कहा है कि 5 डेज़ का कंटिन्यू कोर्स लगेगा तो आप पूरा परचेस कर सकते हो। अगर ऐसा भी होता है कभी कभी इतना दिक्कतें नहीं होती, इतनी परेशानी नहीं होती, तो आप सिंगल मिनी इसका परचेस कर सकते हो, दोनों मिक्स करके आप यूज़ कर सकते हो। आप 2 परचेस करते हो तो आपको 35 या 40 में मिल जाएगा, और आप अगर पूरा परचेस करते हो तो यहाँ पे MRP भी लिखा हुआ है इसका, पर रेस्पुल 18 रुपीज़ है ना, 18 रुपीज़ में ले सकते हो। इसमें 5 रेस्पुल्स होते हैं इस तरह के, जैसे मैंने इसको यहाँ पे तोड़ा था, ऐसे रेस्पुल्स होते हैं। आप नो डाउट आप ले सकते हो और ट्राई कर सकते हो। अगर देन टू डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आंसर उसका ज़रूर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।